हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज आप लोगों को बताऊंगा कि Redmi Note 4 का चार्जिंग पिन कैसे लगाया जाता है, वो भी आसान तरीका में। तो वीडियो का एंड तक बने रहिए दोस्तों। आप लोगों को फुल जानकारी दूंगा कि ये चार्जिंग पिन किस टाइप से लगाया जाता है। वो भी विदाउट ब्लोअर कर लगा सकते हैं। सिर्फ उखाड़ने के लिए आप लोग SMD का सहारा लीजिए, उसके बाद फिर बिना ब्लोअर का लगाइए। तो गाइज़, वीडियो को एंड तक बने रहिए, आप लोगों को फुल जानकारी देने जा रहा हूँ। तो फाइनली इसका पेज बाहर कर लेता हूँ एक एक करके, बिल्कुल बारीकी से। तो देखिए, मैं पेज बाहर कर रहा हूँ। तो गाइज़, MI का फ़ोन बिल्कुल चुटकी में चार्जिंग पिन आप लोग लगा सकते हैं। इसका कोई सबसे आसान तरीका है, और आसान लगाने का तरीका रहता है तो Redmi MI का ज़्यादा दिक्कत नहीं करता है चार्जिंग पिन लगाने के लिए। तो गाइज़, इसका तो देखिए टेप उप पहले से मारा हुआ है। देखिए, बैटरी के साथ PCB केप के साथ सब कुछ बाहर आ जा रही है। तो फाइनली मैं PCB केप को बाहर कर लेता हूँ। उसके बाद इसमें मिडिल मिडिल पत्ता को भी बाहर कर लेता हूँ। तो गाइज़ देखिए, फाइनली नेटवर्क वायर भी चिमटा की मदद से हटा देना है। उसके बाद इसको देखिए, एक ठो पैच और भी लगी हुई है। तो गाइज़, पेज को लगा देनी है। देन गाइज़, आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा। तो देखिए, इसका PCB बाहर हो चुकी है। तो फाइनली इसका बहुत ही गंदा धब्बा दिख रहा है, तो आप लोगों को जूम करके दिखाऊंगा। तो गाइज़, वीडियो का एंड तक बने रहिए। देखिए, इसमें स्टैंड PCB स्टैंड में बैठा देना अच्छी तरह से। उसके बाद इसमें देखिए, देन गाइज़, इसमें बैठ चुकी। अब इसको सबसे पहले जूम करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि बहुत ही धब्बा लगी हुई है। तो इसको साफ़ भी करना है। सबसे पहले इसको रिमूव कर लेते हैं कनेक्टर को। तो गाइज, कनेक्टर रिमूव करने के लिए सबसे पहले पेस्ट लगा देना है, जो खोलने वाला पेस्ट है। उसके बाद इसमें हीटिंग चारों तरफ मारिएगा, एक साइड में नहीं मारिएगा, नहीं तो PCB भी ख़राब हो सकती है, दूसरा कंपोनेंट भी ख़राब हो सकती है। इसलिए बराबर हीटिंग मारिए चारों तरफ मिला के। तो इस तरह से आसानी से खोलने में आसानी रहेगी। तो देखिए, इसमें वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा दोस्तों, तो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आएगी। अगर आधा अधूरा देखिएगा तो समझ में नहीं आएगा। तो देखिए, ये रिमूव हो चुकी है। मैं ये इस तरह का वीडियो नए टेक्नीशियनों के लिए बनाया हूँ। आप लोग पुराना टेक्नीशियन हैं तो आप लोग को आता ही होगा। देन गाइस, देखिए, रुई की मदद से, ब्रश की मदद से कितना भी मैं साफ़ कर रहा हूँ, ये साफ़ नहीं हो पा रही है। पूरा धब्बा लगी हुई है, जो कि पहले ही सर्विसिंग हो चुकी है। इसका कनेक्टर कहीं और लगाया था, तो जिसमें पूरा धब्बा लगी हुई है, तो उसको फ्रेश नहीं किया था। देन गाइस, आप लोगों को वीडियो जूम करके दिखाऊंगा इसमें धब्बा साफ़ कैसे किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं जो चारों होल दिख रही है गाइस, तो ये चारों होल को अच्छी तरह से साफ़ कर देता हूँ, ताकि इसमें चार्जिंग पिन बैठ सके। तो देखिए, चारों होल के साथ साथ उसमें जो 5 कनेक्शन गई हुए उसको भी साफ़ कर देना है, जो प्रिंट, ताकि आप लोगों को क्लियरली दिखे और क्लियर से चार्ज ले। तो देखिए, फाइनली इसमें हल्का फुल्का साफ़ दिख रही है, पहले से बेटर दिख रही है, एकदम नहीं दिख रहा था। तो देखिए, रुई की मदद से पूरा मिला मिला के पोंछ देना है अच्छी तरह से। देखिए, जितना क्लीनिंग काम रखिएगा उतना अच्छा लगेगा काम करने में और लंबा चलेगा। अगर जल्दबाजी में काम कीजिएगा तो काम गड़बड़ हो सकती है, इसलिए स्लो मोशन में ही काम कीजिए, अच्छा तरीके से काम कीजिए। देन गाइस, देखिए, इसमें तो अच्छी तरह से पहले से तो बैटर साफ़ हो चुकी है। तो देखिए, पूरा कचरा लगी हुई थी, जो पहले पेस्ट लगी हुई थे वही कचरा बैठ के ज़्यादा इसमें बैठ चुकी है। देन गाइस, इसमें
पहले से तो बेटर साफ़ हो गई। आप लोग तो देख सकते हैं इतना अच्छी तरह से साफ़ हो चुकी है। देन गाइस वीडियो को जूम करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ, देखिए बहुत ही अच्छी तरह से चार्ज हो गई, और सॉरी बहुत अच्छे से साफ़ हो गई। अब इसमें देखिए बिल्कुल मिला के चारों तरफ ब्रश कर देते हैं कि ताकि क्लीनिंग दिखे। देन गाइस देखिए क्लीनिंग रहने से चार्जिंग सप्लाई वगैरह बिल्कुल बारीकी से जाए। अब इसमें पेस्ट हल्का सा डाल देना है। उसके बाद इसमें सोल्डिंग आयरन की मदद से इसको सोल्डिंग कर देना। जो पांचों ट्रिक दिख रही है, ये पांचों प्रिंट को अच्छी तरह से सोल्डिंग करना है कि ताकि इसमें कनेक्टर अच्छी तरह से बैठ सके। देन गाइस इसमें देखिए बहुत ही आसान है गाइस, आप लोग कोशिश कीजिएगा तो और आसान लगेगा। इसमें एक वीडियो में ही आप लोग 100% सीख जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। देखिए आप लोगों को तो अच्छी तरह से दिख रही है, देखिए। देन गाइस पांचों प्रिंट मैंने अच्छी तरह से क्लियर कर चुका हूँ, देखिए। और जो चारों होल है, चारों होल भी अच्छी तरह से क्लीनिंग दिख रही है। देन गाइस आप लोग जिस टॉपिक में वीडियो आप लोग बोलिएगा तो उस टॉपिक में कमेंट कीजिए, आप लोगों को फुल जानकारी के साथ वीडियो बना के दूंगा। तो इसमें कनेक्टर ले लेते हैं, देखिए कनेक्टर ले लिए। उसके बाद इसको ब्लेड की मदद से जो गोल्डन कलर की दिख रही है उसको खुरच देना है। अगर इसको नहीं खुरचिएगा तो इसमें सोल्डिंग अच्छा से नहीं बैठ पाएगी। तो देखिए मैं गोल्डन जो लगी हुई है उसको अच्छी तरह से बारीकी से साफ़ कर देता हूँ ताकि इसमें सोल्डिंग अच्छा से ले सके, ड्राई सोल्ड अच्छा से। तो देखिए मैं कट पीस चार्जिंग केबल, डाटा केबल जो है उसको अच्छा से हिल डोल नहीं होने के चलते इसको रखा हूँ। अपना जुगाड़, आप लोग भी ऐसा जुगाड़ बना सकते हैं, इससे आप लोगों को बहुत आसानी होगी। देखिए जिसे सोल्डरिंग हटाते हैं उसी की मदद से इसमें सोल्डिंग कर देते हैं। देखिए फाइनली इसमें दिख रही है अच्छी तरह से रंगा। तो देखिए इसमें क्लियर हो चुकी है। अब इसको बैठा देना है अच्छी तरह से। तो देखिए मैं बैठा देने जा रहा हूँ। तो चारों होल देखिए क्लियर है, तो क्लियर तरीक़े से बैठ जाएगी इसमें। देन गाइस देखिए बहुत ही अच्छी तरह से बैठ चुकी है। अब इसमें कुछ नहीं करना है गाइस, फाइनली इसको पेस्ट लगा के सोल्डिंग कर देना है। तो देखिए मैं पेस्ट लगा के चारों लेग्स को सोल्डिंग करने जा रहा हूँ बिल्कुल बारीकी से अच्छी तरह से। देन गाइस इसको चारों लेग में पेस्ट में लगा चुका हूँ। अब इसमें धीरे धीरे करके इसमें दे देना है। देन गाइस देखिए इसमें रांगा में ले लेता हूँ, देखिए। उसके बाद चारों लेग को मजबूती से बैठा दूंगा। तो देखिए बारीकी से चारों लेग बैठ जाना चाहिए। देखिए एक साइड का क्लियर हो गई। अब इसमें बाकी दूसरा साइड का है गाइस। तो देखिए मैं दूसरा साइड का भी सोल्डरिंग कर देता हूँ ताकि लेग अच्छे से बैठ सके। तो देखिए ये बैठ गई। अब इसमें चौथा बची हुई है, इसमें चौथा भी अच्छी तरह से बैठा देना है। देन गाइस देखिए चौथा भी क्लियर हो चुकी है। अब इसमें जो पांचों प्रिंट दिख रही है तब उसमें भी ध्यान देना है। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से लेग बैठ चुकी है। इसमें पिन नहीं उखड़ेगी, चार्ज लगाने में जो उखड़ जाती है इसे उखड़ने में नो चांसेस। देन गाइस देखिए इसमें पांचों प्रिंट है, पांचों प्रिंट को बारीकी से सोल्ड कर देना है सोल्डिंग आयरन की मदद से। इसमें किसी तरह से मतलब रुक रुक के चार्ज लेने वाला जो प्रॉब्लम रहती है वो ना आए। देन गाइस इसमें देखिए मैं पांचों प्रिंट को बारीकी से ड्राई सोल्ड कर दे रहा हूँ। तो देखिए हो चुकी। अब इसमें गाइस
इसको चार्ज लगा के दिखा रहा हूँ कि ये चार्ज ले रहा है कि नहीं।